हम आए हुए हैं अपने खेतों में घूमने के लिए। और मैं लगाया हुआ है, आलू का खेती है, लहसुन का है, सरसों का है, देखिए। और इधर जो है वह पूरा अरहर का खेती लगा हुआ है। एक बार पास जाकर दिखाते हैं, देखिए कैसे लगा हुआ इसमें फल।